साउंड इफेक्ट, जिससे एक वीडियो जल्दी वायरल होता है। लेकिन क्या आप लोगों को पता है कि हम लोग साउंड इफेक्ट को घर में भी बना सकते हैं और उसे बेचकर बहुत सारा पैसा कमा सकते हैं। और आज हम पैसा कमाने के लिए यही ट्रिक अपनाने वाले हैं। पैसा ही पैसा होगा। साउंड इफेक्ट के लिए बहुत सारा चीज ट्राई किया, जैसे पेपर को फाड़ने का साउंड और फैन घूमने का साउंड और ये बोतल में पानी डालने का साउंड, ग्लास बजने का आवाज और थोड़ा सा डरावना साउंड, पानी उबालने का साउंड मैं आज खुद ही बना रहा हूँ। और ये आखिरी गहरी रात का कीड़े मकोड़ों का साउंड। अब बारी है थोड़ा सा एडिटिंग करना, तो चलो देखते हैं फाइनल रिजल्ट। चैनल को सब्सक्राइब करो, पहले वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते, लाल कलर का बटन नहीं से दबाओ। चलो